हाय फ्रेंड्स ओके ओडिया टेक यूट्यूब चैनल रे आपण मानकु स्वागत। चलंतु जानिबा आजिर पाणीपाग विषय रे। ता पूर्व आमर यही चैनल टी को सब्सक्राइब करंतु ऑल नोटिफिकेशन बेल को दबाई दिंतु। देखंतु फ्रेंड्स लघुचाप घनीभूत 6 तारिख पर्यंत प्रबल वर्षा दक्षिण ओडिशा उपकूल रे पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर एवं एहार पार्श्ववर्ती उत्तर पश्चिम बंगोपसागर रे सृष्टि होइतिबा घूर्णिबलय प्रभाव रे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। केतेटी जिला को 6 तारिख पर्यंत प्रबल वर्षा अच्छी देखंतु। घूर्णिबलय प्रभाव रे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। लघुचाप घनीभूत हेबा सहित एहार प्रभाव रे गतकाली राति ठारू राज्यर विभिन्न अंचल रे हुता को हुता वर्षा लगी रही। लघुचाप और घूर्णिबलय प्रभाव रे राज्य रे आसंता 6 तारिख पर्यंत वर्षा लगी रहिबो बोली पाणीपाग विभाग सूत्ररू जना पड़िछि। लघुचाप प्रभाव रे आसंता काली सकाल 8:30 सुधा गंजाम बलांगीर सोनपुर केन्दुझर और मयूरभंज आदि 5टी जिले में प्रबलरू अति प्रबल वर्षार संभावना थिबारु एथिपाई ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। एथि सहित कंधमाल बौद्ध कलाहांडी अनुगुल कटक पुरी नयगढ़ ढेंकानाल खोर्धा गजपति गजसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर भद्रक बालेश्वर और संबलपुर आदि जिले में प्रबल वर्षा संभावना थिबारु येलो वार्निंग जारी होइछि। आसंताकाली सकाल 8:30 ठारू परवर्ती 24 घंटा मध्य बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा गजसिंहपुर कटक पुरी केन्दुझर मयूरभंज देवगढ़ सुंदरगढ़ संबलपुर और कंधमाल जिले में प्रबल वर्षार संभावना थिबारु ए सबु जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि। आसंता 3 तारिख रे केन्दुझर अनुगुल बौद्ध संबलपुर सोनपुर ढेंकानाल और कटक आदि 7टी जिले में प्रबलरू अति प्रबल वर्षार संभावना रही। यह छड़ा कलाहांडी कंधमाल बलांगीर जाजपुर भद्रक गजसिंहपुर केन्द्रापड़ा नयगढ़ खोर्धा पुरी आदि 10टी जिले में वर्षा प्रबलर संभावना थिबारु एसबु जिला पाई येलो वार्निंग जारी होइछि। अनुरूप भावे 4 ରୁ 6 तारिख पर्यंत राज्यर अधिकांश अंचल वर्षा लगी रहिबो बोली सूचना मिली। जदि भिडियोटी भल लगी ताले लाइक शेयर करंतु एवं चैनल टी को सब्सक्राइब करंतु। धन्यवाद।